नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में दोस्तों स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेके हूँ जो स्पीड किट एक्सपेक्ट्रॉन्ट के बारे में पूरे दोस्तों जानकारी दूंगा। दोस्तों इससे पहले मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बेल आइकन को प्रेस करें क्योंकि मेरा जो पहला वीडियो आपको मिल सके। दोस्तों ये जो स्पीड किट जो कैचेट कंपनी जो प्रोडक्शन करती है, जो कि इंडिया की बेहतरीन कंपनी में गिना जाता है। दोस्तों इसका प्राइस के बारे में बात करें तो 74 इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। दोस्तों इसका कंपोजिशन के बारे में बात करें जो लिबोसल्बटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और गुइफेनेसिन सिरप इसमें जो ऐड किया गया है। ये 100 ml डब्बे में आता है। दोस्तों ये 2 साल से ऊपर बच्चे के लिए जो सिरप बनाया गया है। दोस्तों इसका लाभ के बारे में बात करें जो बाईमार्क की कसब, दमा, फेफड़े की सूजन के इलाज के लिए इसे यूज किया जाता है। दोस्तों इसको मैं विस्तार से बताना चाहता हूँ। जो ठंडे के मौसम हो या किसी भी मौसम में जब बच्चे बाहर खेलने निकलते हैं, बच्चे जो धूल मिट्टी में खेलते हैं, उसके कारण से जो बैक्टीरिया या वायरस जैसे संक्रमण होती है, जिसमें सर्दी, खांसी, जुखाम जैसे होती है, उसके कारण से जब बुखार भी होती है, जब खांसी का प्रॉब्लम आती है तब बच्चे खांसते हैं, उसके कारण से जो कफ होती है वो सीने में जम जाती है। दोस्तों जो बलगम वाली खांसी होती है वो सीने में जो बहुत परेशान करती है बच्चे को। जो सोने के टाइम में जो बच्चे खांसते हैं, गड़गड़ाहट जैसे लक्षण देखना, और जो बच्चे बहुत सारी जो खाने को इच्छा न करना, जो बच्चे जो कमज़ोर महसूस होती है। दोस्तों जो खांसी के कारण से बच्चे रोते हैं और बच्चे खास के जो वॉमिटिंग करती है। दोस्तों इसी तरह बहुत सारी परेशानियां बच्चे को देखने को मिलती है। दोस्तों इसका जो इलाज के लिए दोस्तों ये जो स्पीड किट सिरप बहुत ही असरदार काम करती है। दोस्तों मेरी सलाह है कि आप इसे ज़रूर बच्चे को दें और डॉक्टर की देखरेख में इस जो सिरप को आप ज़रूर दें। इसके टेस्ट के बारे में बात करें जो इसका टेस्ट लीची फ्लेवर में दिया गया है, जो बच्चे आराम से पी लेते हैं। दोस्तों डोज के बारे में बात करें तो आप 2 से जो 3 साल बच्चे को आप 2.5 ml करके दे सकते हैं और 3 से 5 साल बच्चे को आप 3 से 5 ml करके दे सकते हैं। पर दोस्तों बच्चे की एज के अनुसार और बॉडी के वेट के अनुसार डॉक्टर लोग प्रेस्क्राइब करते हैं। इसलिए मेरी सलाह कि आप अपने बच्चे को एक डॉक्टर के कंसल्ट के निगाह में या डॉक्टर को दिखा के आप इस जो सिरप को आराम से दे सकते हैं। इसका साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करें जैसे कि बच्चे को थकान, चक्कर आना, जो मांसपेशियों में ऐंठन, सिर दर्द, दस्त, उल्टी जैसो जो सामान्य समस्या देखने को मिलती है। पर दोस्तों ये 99% चांस कम होती है। दोस्तों ये थी जो इस सिरप की कुछ जानकारी। अगर मेरी सलाह है कि आप अपने बच्चे को एक बार होम्योपैथी डॉक्टर को दिखा के ट्रीटमेंट करें, क्योंकि इसमें जो साइड इफ़ेक्ट्स कम होती है। दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको थोड़ा भी इन्फॉर्मेशन मिला है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जय हिंद, वंदे मातरम।